ये असलान है और असलान है, ये इकट्ठे करके शिवगा भी बैठी हुई है इसके ऊपर। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह के फजल के साथ आपको खुश होंगे। तो अब शाम का टाइम है, तो हमारी तरफ काफ़ी अंधेरी आ रही है। तो बच्चे ना सारे आम इकट्ठे कर रहे हैं, तो मैं आपको उनकी वीडियो शेयर करता हूँ कैसे बागों बाग में लगे हुए हैं, कैसे आम इकट्ठे कर रहे हैं। तो इनकी वीडियो आपसे शेयर करते हैं, तो देखना ज़रूर है, इंशाल्लाह मज़ा आएगा। ये देखें बच्चे, देखें ये देखें, वो देखें जी फुलान के पास भी आए कैसे बागों बाग में लगे हुए हैं। दो काले में हैं और दो ये बाहिर हैं। बड़ा शौक होता है इनको आम इकट्ठे करने का, देखने में। ये तो आम के नीचे ही खाले में खड़े हैं कि जो भी ऊपर से गिरेगा। अब ये देखें इसको मिला, ये देखें फुल इंजॉय कर रहे हैं बच्चे। आज तो थोड़ी कम आई है, नहीं तो इसमें ज़्यादा ये ढेर लग जाते हैं जब गिरते हैं ना। वो गिरा है तो दोनों कुश्ती कर रहे हैं इसके अंदर, देखें। मैं थोड़ा सा लेट आया था, तो मैंने काफ़ी इंजॉय किया। क्यों भाई इन्होंने इस्लाम बुलवा लेना यार पूरा यार पीछे आके नजर आवे तो यार बड़ा वो आ गई हाथ आ गई। बदल चले गया आगे सारा।
ਤਾਂ ਡਿੱਗੀ ਦੋਵੇਂ ਚਲੇ ਉੱਥੇ ਦੋ ਤਾਂ ਲੱਗੇ ਸੀ ਉਹ ਇੱਕ ਉਹ ਡਿੱਗਿਆ ਹੈ ਉਹ ਬਾਂਹ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਕਰਾਂ